दोस्तों किसी भी एक मल्टी सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर इंजन बैलेंसिंग का एक हिस्सा होता है। फायरिंग ऑर्डर इंजन बैलेंस करने के साथ ही साथ इंजन का पावर आउटपुट को भी बढ़ाता है। अच्छा। तो आज की इस वीडियो में हम फायरिंग ऑर्डर के साथ ही साथ 3 सिलेंडर, 4 सिलेंडर, 6 सिलेंडर और 8 सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों फायरिंग ऑर्डर को हम आसान भाषा में समझे तो एक मल्टी सिलेंडर इंजन में कौन सा सिलेंडर के बाद कौन सा सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा यानी फायरिंग होगा, उसे हम फायरिंग ऑर्डर कहते हैं। एक पेट्रोल इंजन में फायरिंग ऑर्डर के अनुसार हम स्पार्क प्लग को कंट्रोल करते हैं। सेम केसेस में डीजल इंजन में हम फ्यूल इंजेक्टर को कंट्रोल करके फायरिंग ऑर्डर को पूरा करते हैं। तो आइए अभी जान लेते हैं एक इंजन में फायरिंग ऑर्डर पहले से सेट होना क्यों ज़रूरी होता है। दोस्तों एक मल्टी सिलेंडर इंजन जहां एक से ज़्यादा पिस्टन का इस्तेमाल किया जाता है और इंजन का सब पिस्टन एक ही क्रैंकशाफ्ट के साथ कनेक्टेड होते हैं। एक इंजन में पावर स्ट्रोक सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है और यह पावर स्ट्रोक का लोड डायरेक्टली क्रैंकशाफ्ट के ऊपर लगता है। इसीलिए एक मल्टी सिलेंडर इंजन में कभी भी एक साथ 2 सिलेंडर में पावर स्ट्रोक कंप्लीट नहीं किया जाता है। यदि हम एक साथ 2 या 2 से ज़्यादा सिलेंडर एक साथ फायरिंग करने की कोशिश करेंगे तो इस केसेस में इंजन क्रैंकशाफ्ट फेल्योर होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसी कारण एक मल्टी सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर के अनुसार एक के बाद एक सिलेंडर को फायरिंग किया जाता है। इसके अलावा फायरिंग ऑर्डर प्रॉपर होने से इंजन से हमको मैक्सिमम पावर आउटपुट, मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलता है और इंजन का रनिंग स्मूथ होता है। और दोस्तों फायरिंग ऑर्डर इंजन क्रैंकशाफ्ट को काफ़ी हद तक बैलेंस रखने के लिए सहायक होता है। चलिए इसे एक 3 सिलेंडर इंजन का उदाहरण लेकर समझने के लिए कोशिश करते हैं। एक 3 सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर होता है 1, 3, 2। मतलब पहले फर्स्ट सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा, उसके बाद थर्ड सिलेंडर में, उसके बाद सेकंड सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा। अब ध्यान दीजिए, जब पहला सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा तो क्रैंकशाफ्ट को एक तरफा लोड लगेगा जो कि क्रैंकशाफ्ट को इम्बैलेंस करेगा। अभी क्रैंकशाफ्ट का पहला एंड में इम्बैलेंस हुआ। अगर हम क्रैंकशाफ्ट का दूसरा एंड के ऊपर लगा हुआ सिलेंडर में फायरिंग करेंगे तो पहला सिलेंडर ने किया हुआ इम्बैलेंस को तीसरा सिलेंडर ने बैलेंस कर लेगा। फिर उसके बाद हम दूसरे सिलेंडर को फायरिंग करके इंजन का रनिंग को स्मूथ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से फायरिंग ऑर्डर इंजन को बैलेंस रखने के लिए मदद करता है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए एक सवाल, क्या एक मल्टी सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर बिगड़ता है? और इसका जवाब है जी हाँ, बिगड़ती है। दोस्तों कभी ना कभी तो आप बस या कार में बैठते समय ज़रूर गौर किए होंगे, जब गाड़ी का ड्राइवर गाड़ी को स्टार्ट करता है तो कुछ मिलीसेकंड या कुछ सेकंड तक गाड़ी में एक अचानक सा वाइब्रेशन महसूस होने लगता है और यह वाइब्रेशन इंजन का फायरिंग ऑर्डर बिगड़ने की वजह से होता है। दरअसल जब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो पहले किसी भी एक सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होता है और उसी सिलेंडर ने क्रैंकशाफ्ट के ऊपर किया हुआ इम्बैलेंस हमारा गाड़ी को वाइब्रेट करता है। फिर जब एक के बाद एक हर सिलेंडर को पावर स्ट्रोक मिल जाता है तो वो अपने आप के बीच में फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से बैलेंसिंग बना लेते हैं और हमारा इंजन का रनिंग स्मूथ हो जाता है। और यह प्रोसेस होने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 2 सेकंड तक समय लगता है। इसीलिए एक गाड़ी स्टार्ट होते समय अचानक वाइब्रेट करता है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि एक मल्टी सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर का क्या रोल होता है। चलिए अभी समझते हैं कि कितने कितने सिलेंडर्स का इंजन में क्या क्या फायरिंग ऑर्डर्स होता है। दोस्तों इस वीडियो में हम सिर्फ इनलाइन इंजन्स का फायरिंग ऑर्डर के बारे में बात करेंगे। इनलाइन इंजन मतलब जिस इंजन में सिलेंडर्स का अरेंजमेंट एक ही लाइन में होता है उसे इनलाइन इंजन कहते हैं। और दोस्तों अपोज्ड इंजन और बी इंजन का फायरिंग ऑर्डर हम किसी अलग एक वीडियो में बात करेंगे। तो पहले देखते हैं इनलाइन 2 सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर क्या होता है। दोस्तों इस तरह का इंजन में जब पहला सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होता है तब दूसरा सिलेंडर में कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होता है। इसी तरह जब दूसरा सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होता है तब पहला सिलेंडर में कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होता है। तो इसका फायरिंग ऑर्डर होगा 1, 2। उसके बाद 3 सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर होता है 1, 3, 2। मतलब पहले फर्स्ट सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा, उसके बाद थर्ड सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा और सबसे आखिरी में सेकंड सिलेंडर में पावर स्ट्रोक होगा। उसके बाद 4 सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर 1, 3, 4, 2 होता है और 1, 2, 4, 3 भी हो सकता है।
फायरिंग ऑर्डर को इंजन का मैन्युफैक्चरर ने अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। उसके बाद एक इनलाइन 6 सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर 1, 5, 3, 6, 2, 4 होता है। इसी तरह एक इनलाइन 8 सिलेंडर इंजन में फायरिंग ऑर्डर 1, 4, 7, 3, 8, 5, 2, 6 होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने सिर्फ इनलाइन इंजन्स का फायरिंग ऑर्डर के बारे में बात किया। बी इंजन और अपोजिट इंजन का फायरिंग ऑर्डर हम किसी और एक वीडियो में बात करेंगे। वीडियो के बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।